भी मैं माननीय मुख्य अतिथि महोदय, माननीय मुख्यमंत्री महोदय तथा तमाम अन्य गणमान्य मंचासीन अतिथियों से निवेदन करती हूँ कि वे दिल्ली की समृद्ध पक्षी विविधता को समर्पित दिल्ली बर्ड एटलस का विमोचन करें। ये बहुत ही सुंदर है और इसका फ्रंट पेज भी आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत है और जितना सुंदर ये दिख रहा है उतनी ही बेहतरीन जानकारी आपको अंदर मिलेगी। एक बार जोरदार तालियां हो जाए।